हमें पता चला हुआ कि आप वेल्डिंग सीख के कितना कितना आप कमा सकते हैं। आप उसी के बारे में बतलाएंगे। आप जो वेल्डिंग करना है आप उसी वेल्डिंग के बारे में बताएंगे जो आप कमा सकते हैं। चलिए शुरू कर। हाथ हथराई जाए छे घर जेका वीडियो कटिंग करिए कट नहीं करिए रख दिए ना। उठाइए। तो गाइस आप देख चुके हैं वेल्डिंग। यही वेल्डिंग के बारे में आपको बताना चाहते थे, इसलिए इसी वेल्डिंग को आप फोकस करिए, इसी वेल्डिंग को आप सीखिए और मेहनत करिए और कमा सकते हैं इसी पर। सो लेट्स गो। तो धन्यवाद ये वीडियो आपको देखकर।